بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أنزلناه حكما عربيا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم محترم ناظرین انجمن خدام القرآن فیصل آباد کے مقاصد میں یہ بات شامل ہے کہ وہ قرآن مجید کی اعلیٰ علمی سطح پر نشر و اشاعت کرے اس کے لیے ضروری ہے یہ بات کہ سب سے پہلے عربی زبان کی طرف لوگوں کو متوجہ کیا جائے اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے کہ ہمارے پاس ایسے اساتذہ موجود ہیں جنہوں نے دن رات اس کام کے لیے محنت کی ہے انہی میں جناب عامر سہیل صاحب ہیں جنہوں نے 72 پروگرامز کے اندر عربی زبان کے بنیادی قاعدے ریکارڈ کروائے ہیں ان کی یہ ریکارڈنگ انجمن خدام القرآن کی ویب سائٹ پر اور یوٹیوب پر موجود ہے عربی زبان کے بنیادی قاعدوں کے یہ پروگرام ہماری توقع سے بہت زیادہ عوام کے اندر مقبول ہوئے ہیں اور عوام کی طرف سے اب ایک یہ مستقل ڈیمانڈ آ رہی تھی مستقل یہ ضرورت محسوس کی جا رہی تھی کہ اب ان عربی گرامر کے قاعدوں کی مدد سے قرآن مجید کو سمجھنے سمجھانے کا بھی کوئی پروگرام ہونا چاہیے اس کی ضرورت خود عامر سہیل صاحب اور ڈاکٹر عبدالسمیع صاحب اس کی ضرورت محسوس کر رہے تھے ان عربی گرامر کی کلاسز کا بنیادی مقصد لوگوں کے اندر قرآن فہمی کے لیے ایک جذبہ پیدا کرنا ہے ان کلاسز کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی فقہ کے مسائل اس سے نکالنے شروع کر دیں فقہ کے لیے اور مسالک اور مختلف مسائل کے لیے ہمارے علماء کرام موجود ہیں ہمیں ہر وقت اور ہر صورت میں انہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے میں نے اور عامر سہیل صاحب نے ڈاکٹر عبدالسمیع صاحب سے اکٹھے عربی زبان ہم نے پڑھنی شروع کی تھی اس کے بعد میں بہت عرصے تک عامر سہیل صاحب سے عربی زبان پڑھتا رہا ہوں چنانچہ یہ جو نئی سیریز ہے اس کے ابتدائی پروگرام تو عامر سہیل صاحب کچھ ریکارڈ کروائیں گے اور بقیہ پروگرام وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے وہ میں خود ریکارڈ کرواؤں گا میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انجمن خدام القرآن کو اپنے مقاصد میں کامیاب کرے اور ہماری اس کوشش کو قبول کرے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ھدی اللہ ھو الھدی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تدلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ الکریم رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعلہ اماما و نورا و ہدا و رحمہ اللہم ذکرنا منہما نسینا و علمنا منہما جہلنا ورزقنا تلاوتہ آنا اللیل و آنا النہار واجعلہ لنا حجتا یا رب العالمین آمین عزیز طلبہ عربی سیکھیں قرآن سمجھیں ایڈوانس کورس میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدان اللہ تمام تعریف تمام شکر اس اللہ کا جس نے ہمیں اس کی توفیق دی اس کورس سے وہی لوگ صحیح معنی میں مستفید ہو سکتے ہیں جنہوں نے ہمارا اس 70 لیکچر پر مشتمل کورس اس کو مکمل کیا ہے اور یہ انہی لوگوں کے لیے ایڈوانس کورس ہے قرآن مجید میں سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ فائزہ قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم کہ جب تم قرآن پڑھو تو اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو
शैतान मरदूद से। पनाह मांगने का हुक्म क्यों है उसकी वजह भी हमें समझ में आती है, इसलिए कि शैतान ने चैलेंज किया था ये अल्लाह ताला को। सूरतुल आराफ में इसका तस्करा मौजूद है, काला फबी मा अग़वैतनी लअकूदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम, के अल्लाह मैं तेरे सीधे रास्ते पर जरूर भी जरूर बैठूंगा इन्हें गुमराह करने के लिए। सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम, फिर मैं इन पर हमला आवर हूँ इनके सामने से इनके पीछे से। व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, और इनकी दाएं जानिब से व और इनकी बाएं जानिब से। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, और तू इनमें से अक्सर को शुक्र करने वाला नहीं पाएगा। अब कुरान मजीद सीधा रास्ता है, अल्लाह ताला से हम दिन में 5 नमाजों की हर रकात में जो एक दुआ लाजमन करते हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा। तो कुरान मजीद में बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह बनी इसराइल में कि इन्ना हाजल कुरान यहदी लिल्लती ही अकवम, यकीनन ये कुरान दिखाता है वो राह जो बिल्कुल सीधी है। हम उस रास्ते के लिए अल्लाह ताला के सामने ही दुआ कर रहे हैं, और चूंकि इस रास्ते पर शैतान जरूर मिलेगा, लिहाजा अल्लाह ताला की पनाह, अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हम अल्लाह ताला की पनाह में आते हैं। तो पहला जुमला जो आज हम इंशाअल्लाह ताला करेंगे वो हमारा ये तावुज़, यानी जिसे इस्तेआज़ा भी कहा गया, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, इस पर हम बात करेंगे। आपको याद होगा कि जब हमने इस अरबी ग्रामर कोर्स की इब्तिदा की थी तो जहाँ से हमने शुरू किया था लफ्ज़ से इब्तिदा हुई थी, और लफ्ज़ की डेफिनेशन हमने ये की थी कि हमारी ज़ुबान जो कुछ मुंह से बाहर निकालती है, फेंकती है, उसे लफ्ज़ कहा जाता है। लफ्ज़ की 2 अकसाम आपको याद होगी, एक थी बामाना और दूसरी थी बेमाना, यानी मीनिंगफुल और मीनिंगलेस। बामाना लफ्ज़ को अरबी ज़ुबान में कलिमा कहते हैं, और कलिमा के 3 अकसाम आपने पढ़ी थी, इस्म, फेल और हर्फ। कुरान मजीद में आप जो भी लफ्ज़ देखेंगे वो ग्रामर की इस्तिलाह के एतबार से या तो इस्म होगा या फेल होगा या हर्फ होगा। तो ये जो आपके सामने एक जुमला लिखा हुआ है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, मैं चाहूँगा कि इसमें हम सबसे पहले जितने भी अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं ग्रामर के मुताबिक उनका एनालिसिस कर लें कि ये इनमें से इस्म कौन सा है, इसमें फेल कौन सा है, इसमें हर्फ कौन सा है, ताकि बहुत सारी बातें जो हमारे जहन में ताज़ा हो जाए। पहला लफ्ज़ आप देख रहे हैं आऊज़ु, आऊज़ु ये आपका, यानी अगर मैं कलिमात को अलग अलग करूं तो आऊज़ु बा अल्लाह मिन अश्शैतान अर्रजीम। तो कितने कलिमात आपके सामने आ गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यानी ये एक जुमला 6 कलिमात पर मुश्तमिल है, जिसमें पहला लफ्ज आऊज़ु ये आपका फेल है। फेल का नाम सुनते ही फेल की 2 अकसाम कम से कम फौरी तौर पे जमाने के एतबार से, माजी और मुजारे, वो आपके जहन में आनी चाहिए। ये आपका फेल मुजारे है आऊज़ु। उसके बाद आप देख रहे हैं बा, ये आपका हर्फ है, और हर्फ की जो मुख्तलिफ अकसाम है उनको सामने रखते हुए आपका हर्फ जा रहा है। उसके बाद इस्म अल्लाह, फिर मिन ये भी हर्फ है, हर्फ जार, अश्शैतान इस्म और रजीम इस्म। तो अगर आप इस जुमले पर गौर करें तो इस जुमले में आपको 1 फेल, 2 हरूफ और 3 अस्मा जो हैं वो मिलेंगे, और जुमला जो है कुरान मजीद में आप देखेंगे कि वो या तो जुमला इस्मिया होगा या फिर जुमला फेलिया होगा। फेल से शुरू होने वाला जुमला जुमला फेलिया कहलाता है, लिहाजा हमने ये पहले से ही तय कर लिया कि हम जुमला फेलिया को एनालाइज करने लगे। अब सबसे पहले जो आपके सामने लफ्ज आ रहा है आऊज़ु, फेल सामने आते ही उस फेल का मादा
جو کہ 99.99% افعال میں تین حروف پر مشتمل ہوتا ہے، فا عین لام جنہیں ہم نے سٹینڈرڈ مانا ہے، اس اعتبار سے مادہ آپ کے سامنے آنا چاہیے. پھر باب، کس باب سے آیا؟ وہ باب میں ثلاثی مجرد کے ابواب ہیں، ثلاثی مزید انفی کے ابواب ہیں، رباعی کے بھی کچھ ابواب آپ کے سامنے آئیں گے. یہ سیگا کون سا بن رہا ہے؟ ان چیزوں کو ہم سامنے رکھیں گے. تو آوزو جو میرے سامنے لفظ ہے، اس کا مادہ عین، واؤ اور زال ہے. اب حروف مادہ کے اعتبار سے آپ کو یاد ہوگا کہ فعل دو طرح کا ہوتا ہے، ایک صحیح فعل ہوتا ہے اور ایک غیر صحیح فعل ہوتا ہے. صحیح فعل وہ فعل ہوتا ہے جس میں جس کے حروف مادہ میں نہ تو حمزہ ہوتا ہے، نہ کسی حرف کی تکرار ہوتی ہے، اور نہ ہی حروف علت میں سے کوئی حرف آتا ہے. یا یوں کہہ لیں کہ ایسا فعل جس کے حروف مادہ میں کسی جگہ پر حمزہ آ جائے، حرف کی تکرار ہو جائے، یا حروف علت میں سے، یعنی حروف علت کون سے ہیں؟ واو اور یا، ان دونوں حروف میں سے کوئی حرف آ جائے، تو اب وہ فعل صحیح نہیں رہتا بلکہ غیر صحیح ہو جاتا ہے. اور جب فعل غیر صحیح ہوتا ہے تو پھر اس کی گردان صحیح فعل کی طرح نہیں ہوتی، اس گردان میں آپ دیکھیں گے کہ چینجز جو ہیں وہ آنی شروع ہوتی ہیں، اور وہ چینجز جو ہیں وہ بعض اوقات کسی ایک سیخے تک محدود ہوتی ہیں. پوری گردان یعنی 14 سیخوں میں سے ایک سیخے میں چینج آئے گی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ ایک سے زائد سیخوں میں ہو، اور بعض اوقات آپ کو ایسا ملے گا کہ پوری کی پوری گردان جو ہے وہ چینج ہو جائے. تو یہ غیر صحیح فعل کے حوالے سے یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھنی ہے. اب عین، واؤ، زال، اس مادے کو اگر آپ سامنے رکھیں تو صحیح اور غیر صحیح فعل کی جو تقسیم میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اس میں آپ مجھے فوری طور پہ بتا دیں گے کہ یہ فعل غیر صحیح فعل ہے. اور غیر صحیح فعل کس اعتبار سے ہے؟ کہ حروف مادہ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ واؤ آ گیا ہے، حرف علت آ گیا ہے. اب پھر اگر حرف علت آ جائے حروف مادہ میں، اس کی پوزیشن کے اعتبار سے فعل کی فردر ڈویژن جو ہے وہ آپ کے سامنے یہ آتی ہے، اگر حرف علت آپ کا فا کلمہ کی جگہ پر آ جائے تو ہم اسے مثال کہتے ہیں. فا کلمہ کی جگہ پر، مثلا ایگزامپلز اگر آپ ایک دو سامنے رکھ لیں، واؤ، را، سا، یہ واؤ آ گیا فا کلمہ کی جگہ پر، اور حروف علت چونکہ دو ہیں لہذا یا کی ایگزامپل بھی سامنے رکھ لیں، یا، سین، را. فا کلمہ کی جگہ پر آپ کا حرف علت آ رہا ہے تو یہ مثال کہلائے گا، واو آئے گا تو ہم اس کو مثال واوی کہیں گے، یا آئے گا تو مثال یائی کہلائے گا. اگر حرف علت آپ کا عین کلمہ کی جگہ پر آ جاتا ہے جیسے کہ اس ایگزامپل میں موجود ہے تو گرامر کی اصطلاح میں ہم اسے اجوف کہیں گے. ایک ایگزامپل آپ کے سامنے ہے، عین، واو، زال، اور بھی بہت ساری ایگزامپلز آپ کو ملیں گی. یہ اسی اعتبار سے اجوف واوی، اور پھر با، یا، عین، اور یہ یا کے اعتبار سے اجوف یائی کہلائے گا. پھر حرف علت اگر لام کلمہ کی جگہ پر آ جائے تو گرامر کی اصطلاح میں ہم اسے ناقص کہیں گے. مثلا دال، عین، واؤ، یہ آپ کا ناقص واوی، اور ہا، دال، یا، یہ آپ کا ناقص یائی. پھر حروف علت آپ کے کسی فعل کے حروف مادہ میں ایک سے زائد جگہ پہ بھی آ سکتے ہیں. اب وہ ایک سے زائد جگہ پر آنے کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک صورت تو یہ ہے کہ وہ یا تو بالکل قریب قریب ہوں گے، ساتھ ساتھ ہوں گے، یا پھر وہ دور ہوں گے، یعنی ان کے درمیان میں فرق ہوگا، کوئی تیسرا حرف جو ہے وہ موجود ہوگا. سب سے پہلے تو نوٹ کریں کہ اگر کسی فعل کے حروف مادہ میں دو جگہ پر حرف علت آ جائے تو گرامر کی اصطلاح میں ہم اسے لفیف کہیں گے. لفیف، مثلاً ایگزامپل اس کی، واؤ، قاف اور یا. واؤ، قاف، یا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ دو جگہ پر حرف علت آ رہا ہے،
एक फा कलिमा की जगह पर और एक लाम कलिमा की जगह पर। दूसरी एग्जांपल रा वाओ या, इस मादे में भी दो जगह पे हर्फ फेल आप देख रहे हैं, एक ऐन कलिमा की जगह पर और दूसरा लाम कलिमा की जगह पर। अब हम पढ़ चुके हैं कि फा कलिमा की जगह पर जब हर्फ इलत आता है तो हम उसे कहते हैं मिसाल, और लाम कलिमा की जगह पर जब आता है तो हम उसे कहते हैं नाकिस। तो ये लफीफ की ये किस्म मिसाल और नाकिस का मजमुआ, और आप देख रहे हैं कि इन दोनों हरूफ इलत के दरमियान में तीसरा हर्फ फर्क डाल रहा है, लिहाजा इसे हम कहेंगे ये लफीफ मफरूक है। मफरूक फर्क के साथ, जबकि इस एग्जांपल में आप देखेंगे दोनों हरूफ इलत साथ साथ हैं, हम इसे लफीफ मकरून कहेंगे, और लफीफ मकरून जो है वो अजवफ और नाकिस उसका मजमू है। तो लफीफ में कोई नया कायदा हमें नहीं पढ़ना पड़ता, ध्यान में रखिएगा, वही कायदे अगर आपने एक मरतबा मिसाल में पढ़ ली है, अजवफ में पढ़ ली है, नाकिस में पढ़ ली है, तो वही कवायद जो है वो लफीफ में इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि कोई नई चीज नहीं है, ये उन्हीं कवायद का इतलाक है। तो अब इस वक्त जो हमारे सामने मादा है वो ऐन वाओ ज़ाल, फौरी तौर पर आप बता देंगे कि मादा हमारा किस कैटेगरी में आता है, अजवफ और अजवफ वावी। उसके बाद दूसरी चीज सुलासी मुजरद के किस बाब से इस्तेमाल हो रहा है, नून। नून आपको बता रहा है कि बाब नसरा यंसुरु है, सुलासी मुजरद के आपको पता है छह अबवाब है, नसरा यंसुरु, फतह यफ्तहु, ज़रबा यज़रिबु, एक ग्रुप ये था, दूसरा ग्रुप समी यस्मऊ, हसीबा यहसिबु, और तीसरा ग्रुप करुमा यक्रुमु। तो सुलासी मुजरद के छह अबवाब आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, फौरी तौर पे आप जैसे ही मादे के बाद ब्रैकेट में एक हर्फ लिखा हुआ देखें तो फौरी तौर पे आपको बाब पता चल जाना चाहिए, और उस मादे को इस्तेमाल करते हुए उसका माजी और मुजारे का पहला पहला सीखा जो है ये आपने बना लेना है। यानी ऐन वाओ ज़ाल ब्रैकेट में नून लिखा हुआ है तो फौरी तौर पे नासरा यंसुरु के पैटर्न पे हम यहां पर बनाएंगे आवाजा यावुजू, नॉर्मल हमारा बनेगा। लेकिन चूंकि अब ये फेल गैर से ही फेल है, और मैंने आपसे कहा है कि जब फेल गैर से ही फेल हो जाता है तो उसकी गर्दान सही फेल की तरह नहीं होती, जैसे नसरा नसरा नसरू नसरत नसरता नसरना नसरता नसरतुमा नसरतुम नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना नसरतु और नसरना, माजी गर्दान आप नॉर्मल कर रहे हैं। यंसुरु अब हमने जिस पैटर्न पे याद किया है, यानी गर्दान याद करने का जो आसान तरीका हमने इख्तियार किया कि एक तरह के सीखे एक रिदम के सीखे हमने इकट्ठे कर लिए हैं, यंसुरु तनसुरु तनसुरु अनसुरु ननसुरु, यंसुरानी तनसुरानी तनसुरानी तनसुरानी, यंसुरुना यंसुरना तनसुरुना तनसुरना तनसुरीना, यानी इस तरीके से हमने गर्दान को आसान करके याद करने की कोशिश की है, वरना अगर उसी तरीके से हम याद करें तो गर्दान उस तरीके से भी पढ़ी जा सकती है कि यंसुरु यंसुरानी यंसुरुना तनसुरु तनसुरानी यंसुरना, तनसुरु तनसुरानी तनसुरुना तनसुरीना तनसुरानी तनसुरना अनसुरु ननसुरु। तो दोनों तरीके आपके जहन में होने चाहिए। असल हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आप मतलूबा सीहे तक पहुंच जाएंगे वो किस सीहे की बात हो रही है। अब चूंकि गैर से ही फेल है, अजवफ से रिलेटेड है, और अजवफ के कवायद अब जब तक आपके जहन में नहीं है आप इनका माजी और मुजारे नहीं बना सकते। मैं तमाम कवायद तो नहीं दोहराऊंगा, मोटे मोटे कवायद सामने इंशाल्लाह ताला आते रहेंगे। आपको पता है कि अजवफ का कायदा चाहे अजवफ वावी हो चाहे याई हो वो यही है कि आपका हर्फ़े इल्लत जब मुतहर्रिक होता है और उससे पीछे जबर होता है तो हर्फ इल्लत को अलिफ में तब्दील कर दिया जाता है। तो ये आवाजा से क्या बन जाएगा, आजा आजा। मुजारे में हर्फ इल्लत मुतहर्रिक को माकबल साकिन हो तो हर्फ इल्लत की हरकत पीछे ट्रांसफर की जाती है, वाओ हरकत अपनी पीछे ट्रांसफर करेगा ऐन को देगा और खुद हर्फ इल्लत खुद जो हरकत पीछे दी है उस हरकत के मुवाफिक हर्फ में तब्दील हो जाएगा। अब
पेश दिया पीछे, तो पेश का मुवाफिक हर्फ कौन है? वाओ। जबर का मुवाफिक हर्फ अलिफ, जेर का मुवाफिक हर्फ या। अब यहां पर आपको इतना मजा इसलिए नहीं आएगा कि पहले ही वाओ मौजूद था, लेकिन आप उस कायदे को अप्लाई करने के लिए इस वाओ को चेंज वाओ समझे। या ऊ जू आजा या ऊजू, अब ये ऐसी बन गया आपका आजा या ऊजू। अब आप देखेंगे कि बड़ी आसानी से आपकी जुबान पे भी चढ़ गया ये। अब आजा से जब गर्दान होगी, अजवफ से गर्दान, आजा आजा आजू आजत आजता। और बाब नसारा में आपको पता है कि छठे सीखे में जाकर जो है वो फा कलिमा पेश के साथ पढ़ा जाता है, उजना। फिर उजता उजतुमा उजतुम, उजती उजतुमा उजतुन्ना, उजतु उजना। याऊजू याऊजू ताऊजू ताऊजू आऊजू, हमारा रिक्वायर्ड वर्ब जो है वो यहां पर पड़ा है आऊजू, यानी वाहिद मुतकल्लिम की जगह पर आऊजू नाऊजू। याऊजानी ताऊजानी ताऊजानी ताऊजानी, याऊजूना याऊजना, ताऊजूना ताऊजना, ताऊजीना। तो ये मैंने एक मरतबा आपके सामने जो है वो गर्दान अजवफ वावी की बाब नसरा से रख दी है। अब दोबारा मैं जब भी ये मादा आएगा मैं पूरी गर्दान आपके सामने नहीं रखूंगा, सिर्फ मैं आपको रेफरेंस दूंगा कि ये गर्दान हम कर चुके हैं, आपने इसी पैटर्न पे इस गर्दान को जो है उस मादे को इस गर्दान के पैटर्न पे आपने इंशाल्लाह तआला रख लेना है। तो ये आजा या उजू आपका माजी मुजारे बन गया। फिर इसका मस्दर जो इस्तेमाल होता है वो आता है माजन। आजा या उजू माजन, और आपको पता है कि मस्दर जो है वो हालत नसब में बोला जाता है, एक प्रैक्टिस है। आजा या उजू के माना क्या है? आजा या उजू के माना होते हैं पन्हा में आना। आजा या उजू का इस्तेमाल जो होता है वो इस तरीके से होता है कि इस फेल के बाद, जैसे मैं अभी यहीं पर आउजू लिख रहा हूं, इसके बाद उस इस्म का जिक्र होता है जिसकी पनाह में आया जाता है, और अल्लाह से बढ़कर किसी की पनाह नहीं है। हमें हुक्म यह है कि अल्लाह की पनाह में आ जाया करो, अल्लाह की पनाह मांग लिया करो, लिहाजा यहां पर जिक्र जो है वो अल्लाह का हो। और जिसकी पनाह में आया जाता है वो बा के साथ इस्तेमाल होता है, ध्यान में रखिएगा, हरफे जार बा के साथ आउजू। और चूंकि हरफे जार है लिहाजा इसके बाद जो इस्म होगा वो मजरूर होगा, हालत जर में होगा। तो आपके सामने ये जो एग्जांपल बनेगी वो बनेगी आउजू बिल्लाह, मैं पनाह में आता हूं अल्लाह की। यानी सीघा हमने तय कर लिया कि आउजू जो है हमारा ये वाहिद मुतकल्लिम का सीघा है, मैं पनाह में आता हूं, मैं पनाह में आऊंगा। फिर मुजारे जो है दोनों जमानों को कवर करता है, फिर कॉन्टेक्स्ट से आपको अंदाजा होता है, या कहीं कई जगह पर आप देखेंगे कि तर्जुमा ही हमने हाल में करना होता है, कई जगह पर तर्जुमा ही हमने मुस्तकबिल में करना होता है। बहरहाल आऊज़ु बिल्लाही, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं। और जिससे पनाह में आया जाता है, जिसके शर से बचने के लिए पनाह में आया जाता है, वो मिन की प्रेपोजिशन के साथ इस्तेमाल होता है। मिन, आप देख रहे हैं अब शैतान से बचने के लिए, उसके शर से बचने के लिए हम अल्लाह की पनाह में आ रहे हैं, लिहाजा अश शैतान। ये जर में चला जाएगा, और मिन के नून साकिन को आगे मिलाते हुए आपको पता है जबर दी जाती है। कायदा अरबी जुबान में यह है कि किसी भी साकिन हर्फ को जब आप आगे मिलाते हैं तो जेर दे के आगे मिलाते हैं। उसमें एक एक्सेप्शन जो है वो ये है कि मिन के नून साकिन को आप आगे मिलाते हुए जबर दे के मिलाएंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानी, मैं पनाह में आता हूं अल्लाह की शैतान से। और फिर शैतान की आगे सिफत आई है कि वो शैतान कैसा है, अर्रजीमी, मरदूद है, थुतकारा हुआ है, रजम किया हुआ है। कुरान मजीद में आपको एग्जाम्पल्स बहुत सारी मिलेंगी। सूरह मरियम में अल्फाज हैं, हज़रत मरियम सलामुन अलैहा जब एक अलग जगह पर गई हैं किसी जरूरत के तहत, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो हैं वो एक इंसान की शक्ल में उनके सामने आए हैं। बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं सूरह मरियम के,
کہ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قالت, اس پہ بولی حضرت مریم سلام علیہا, اِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ. اب اس پیٹرن کو سامنے رکھے, انی اعوذ بالرحمانی من کا, میں الرحمن کی پناہ میں آتی ہوں تجھ سے, ان کنت تقیا, اگر تو ڈرنے والا ہے. تو قالا, انہوں نے کیا فرمایا, انما انا رسول ربی کی, میں تو تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں, لی احب لکی غلاما زکیا, تاکہ تجھے ایک پاکیزہ لڑکا جو ہے وہ عطا کروں. تو آوزو کا استعمال آپ کے سامنے آ گیا, الحمدللہ یہ پکا ہو گیا. اب جب بھی کبھی آوزو استعمال ہوگا تو دو چیزیں آپ ضرور نوٹ کریں گے, جس کی پناہ میں آیا جا رہا ہے با کے ساتھ, جس سے بچنے کے لیے پناہ میں آیا جا رہا ہے وہ من کے ساتھ. اور سب سے اس کی مشہور ایگزامپلز آپ دیکھیں گے آپ کی معوذتین جو ہیں, کل آوزو برب الفلق من شر ما خلق وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبْ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدْ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدْ. اور قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. آگے دیکھیں گے آپ مضمون جو آگے چلے گا, پھر مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ پوری صورت پھر آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں. تو أعوذ کا استعمال آپ کے سامنے آ گیا, جس سے بچنے کے لیے پناہ میں آ جاتا ہے اس کا ایک استعمال آپ کے سامنے آ گیا کہ من کے ساتھ آتا ہے. قرآن مجید میں آپ کو اس کا دوسرا استعمال جو ہے وہ ان کے ساتھ بھی ملے گا. ان آپ کو پتہ ہے کیا کرتا ہے, اس کے بعد فعل مضارے اگر آئے تو مضارے خفیف ہو جاتا ہے, ٹھیک. یعنی آپ کو ایگزامپل سورۃ البقرہ کی وہ ذہن میں آ جانی چاہیے, موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا جب ان سے کہا کہ آپ مذاق کر رہے ہیں, تو انہوں نے فرمایا اعوذ باللہ, لکھتے تو الفاظ وہ اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین, ان اکون من الجاہلین. اور اس سے پہلے من انڈرسٹوڈ ہے, ذہن میں رکھے گا, یعنی یہ ہم اسے محذوف سمجھیں گے کہ اس سے پہلے موجود ہے. یعنی اصل جملہ کیا تھا, اعوذ باللہ من ان اکونا من الجاہلین. اب یہ اکونا جو ہے یہ آپ کا خفیف ہوا ہوا ہے کانا یکونو سے, یعنی وہی اجوف. ایک پریکٹس اور آپ کی ہو جائے گی اس حوالے سے, اجوف واوی کاف واو نون مادہ کانا یکونو, آزا یعوذ کانا یکونو, یکونو تکونو تکونو اکونو, اعوذ اکونو, آوزو ایک ہی وزن ہے ذہن میں رکھے گا, اور ان کی وجہ سے وہ اکونو سے اکونا ہو گیا. تو قرآن مجید میں یہ استعمال آپ کو آوزو کا ملے گا. آوزو آپ کا فعل اور فائل, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کوئی بھی فعل فائل کے بغیر نہیں ہوتا, اور فائل دو صورتوں میں جملے میں موجود ہو سکتا ہے, یا وہ ظاہر ہوگا یا پھر وہ ضمیر ہوگا, ٹھیک ہے. اور ظاہر صرف آپ کو دو سیہوں کے حوالے سے نظر آ سکتا ہے, آپ کی گردان جو ہے اس میں سیخا نمبر ایک اور سیخا نمبر چار, سیخا نمبر ایک اور سیخا نمبر چار, اگر یہ دو سیخے آپ دیکھتے ہیں تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ فائل ظاہر آگے آ جائے, ہو سکتا ہے, لازمی نہیں ہے, ہو سکتا ہے کوئی سیخا آپ کو نظر آتا ہے تو فائل پھر آپ کو آگے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے, ذہن میں رکھیے گا, پھر آپ کو فائل آگے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. اب یہ سیخا جو ہے آوزو, کیا یہ پہلے اور چوتھے سیخے میں سے ہے؟ نہیں, لہذا فائل جو ہے اس کے اندر ہی چھپا ہوا ہے, ذہن میں رکھے گا. تو آوزو فیل اور فائل, اور کون چھپا ہوا ہے اس کے اندر؟ انا, انا جو ہے وہ اس کے اندر چھپا ہے. آوزو فیل اور فائل, یہ باپ کا جار ہے حرف جار, اسم اللہ مجرور, جار مجرور آپ کو پتا ہے مل کے متعلق ہوتے ہیں, من پھر آپ کا حرف جار, الشیطان مجرور ہے لیکن اس سے پہلے یہ موصوف بھی ہے, اور الرجیم یہ اس کی صفت ہے. موصوف صفت مل کر
हम इसे मजरूर करेंगे और फिर जार और मजरूर ये दोनों मिलकर मुतालिक हो जाएंगे। फेल अपने फाइल और दोनों मुतालिक से मिलकर जुमला फेलिया बन जाता है आपका। तो ये इसका एक एनालिसिस इस हवाले से भी आपके सामने आ जाए, फेल फाइल और मुतालिकात, ये आपके बन गए जुमला फेलिया। तो हम दोनों हमारा पहला जो है वो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक कि फैज़ा करात अल कुराना फस्ताइज बिल्लाहि मिन शैतान रजीम, हमने आऊज़ु बिल्लाहि मिन शैतान रजीम पढ़ भी ली, शौरी तौर पर पढ़ ली क्योंकि हम कुरान मजीद का मुताला करने जा रहे हैं और शैतान और कहीं मिले ना मिले आपको इस रास्ते पर ज़रूर मिलेगा। उसके बाद हमारे सामने अगला हिस्सा जो आ रहा है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपको नज़र आ रहा है, बिल्कुल आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम जुमले की तरह अगर हम इसके भी हिस्से कर लें तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। आप देखेंगे कि इसमें सबसे पहले आपको बा नज़र आ रहा है, ये हर्फ है, इस्म इस्म है, अल्लाह इस्म है, अर्रहमान इस्म है, अर्रहीम इस्म है। तो ये हिस्सा आपके सामने जो आ रहा है, मैं इसे जुमला नहीं कह रहा, मैं रोक रहा हूं अपने आपको इसे जुमला कहने से क्योंकि ये जुमला है भी नहीं, इसका एनालिसिस हम करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके सामने आ जाएगा। तो हर्फ और अस्मा इसमें इस्तेमाल हुआ, इसमें कोई फेल इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अरबी ज़ुबान में जुमला फेल के बगैर नहीं बनता, अरबी ज़ुबान में जुमला फेल के बगैर भी बन जाता है, ज़हन में रखिएगा, फेल के बगैर भी बन जाता है, लेकिन ये टेक्स्ट आप देख रहे हैं ये पूरा जुमला नहीं है। बाप का हर्फ जा, इस्म इस्म लफ्ज़ जो है आप जानते हैं कि इस्म का हमजा हमजतुल वसल होता है, इस्मुन इसका हमजा हमजतुल वसल है, लिहाजा जब इसे पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे तो ये हमजा लिखने में रहेगा पढ़ने में नहीं आएगा, हमजतुल वसल का ये माना। लेकिन इस केस में खास इस केस में आप देखेंगे वो हमजा जो अलिफ की सूरत में लिखा जाता था पढ़ा नहीं जाता था वो लिखने में भी नहीं आ रहा, ये एक स्पेशलिटी है आप कह लें कि इस हिस्से की, बाकी आपको हर जगह पर ये अलिफ जो है वो लिखा हुआ मिलेगा, जहन में रखिएगा। तो अगर तरकीब मैं आपके सामने रखूं, मैं कहता हूं अल्लाह का नाम मुरक्कब इजाफी अगर आपके सामने रखूं अल्लाह का नाम, तो आप देखेंगे कि मुजाफ पहले मुजाफ इलैह बाद में, वोकैबुलरी सामने है इस्मुन और अल्लाह, मुजाफ मुजाफ इलैह की कवायद अगर हम अप्लाई करते हैं तो मुजाफ पर अलिफ लाम दाखिल नहीं होगा, इसका एराब हल्का होगा और एराब हल्का होने से मुराद क्या है कि जिन अस्मा पर तनवीन आती है उनकी तनवीन हट जाती है और मुसन्ना और जमा साले मुजक्कर का नून ड्रॉप हो जाता है, ये इस्म का एराब हल्का होता है, कोई मुश्किल काम नहीं है। इस इस्म पर चूंकि तनवीन आ रही है लिहाजा अलिफ लाम दाखिल नहीं किया, एराब हल्का किया तो तनवीन हट गई इस्म। और मुजाफ इलैह के लिए एक ही शर्त है कि हमेशा हालत जर में होता है, ये हालत जर में चला गया, ये आपका बन गया इस्मुल्लाही अल्लाह का नाम, अल्लाह का नाम। तो ये मुजाफ इलैह है, इसके शुरू में जब आप हर्फ जार बा का इस्तेमाल करेंगे तो ये हमजा अलिफ की सूरत में लिखा रहेगा पढ़ा नहीं जाएगा, यहां पर वो लिखा भी नहीं गया, लेकिन आप देख रहे हैं कि बा को हम लंबे डंडे के साथ लिखते हैं, ये इसकी खास इमला है, बा की वजह से ये हालत जर में चला गया, ये आपकी कंस्ट्रक्शन बन गई बिस्मिल्लाही अल्लाह के नाम के साथ। किसी भी इस्म के हालत जर में जाने की सिर्फ दो वजूहात होती हैं अरबी जुबान में, ज़हन रखिएगा, एक वजह ये होती है कि वो इस्म मुजाफ इलैह की जगह पर इस्तेमाल हो तो हालत जर में होता है, और दूसरी वजह यह होती है कि उस इस्म से पहले कोई हर्फ जार आ जाए। इस कंस्ट्रक्शन में वो दोनों वजूहात इकट्ठी हो चुकी हैं। इस्म अल्लाह आपका हालत जर में मुजाफ इलैह होने की वजह से है और इस्म ये हालत जर में क्यों है, हर्फ जार बा की वजह से है। तो दोनों वजूहात यहां पर इकट्ठी हो गई हैं।
उसके बाद जब हम अगले लफ्ज को देखते हैं अर्रहमान, आप देख रहे हैं कि वो भी जर्म है। फिर अगले लफ्ज को देखते हैं अर्रहीम, वो भी जर्म है। जर्म जाने की जेन्युइन रीजंस जो हैं वो दो ही हैं, वो मैंने आपको बता दिए। तो ये क्यों जर्म है? जब ऐसी कोई सिचुएशन सामने आती है तो हमें पीछे कनेक्ट करना पड़ता है। ये दोनों अस्मा अल्लाह की सिफात के तौर पर इस्तेमाल हुए, अल्लाह की सिफात के तौर पर इस्तेमाल हुए, लिहाजा इसका अगर मैं आपके सामने एनालिसिस करूं तो इस्म को हमने कहा था मुजाफ, इस्म अल्लाह अभी हमारा मौसूफ बन गया, सिफत एक, अर्रहमान सिफत एक और अर्रहीम सिफत दो। अब ये मौसूफ अपनी दोनों सिफात से मिलकर मुजाफिल हो गया। अब ये मुजाफ और मुजाफिल मिलकर मजरूर होंगे, और हरफ जार और मजरूर मिलकर आपको पता है कि ये मुतालिक ही होते हैं किसी चीज से, जिन्हें हम मुरक्कब जारी कहते हैं, ये मुतालिक होते हैं। तो अब ये किसके अब ये मुरक्कब जारी आपको पता है कि इनकम्प्लीट कंस्ट्रक्शन है, मुरक्कब नाकिस है, पूरा मफहूम नहीं देता। अगर मुरक्कब नाकिस के तौर पर इसका हम तर्जुमा करें और तमाम उन उसूलों को सामने रखते हुए कि उर्दू में हम सिफत पहले बोलते हैं, मौसूफ बाद में बोलते हैं, आप कहते हैं अच्छा लड़का, और इंग्लिश में भी आप इसी तरह कहते हैं गुड बॉय, सिफत पहले मौसूफ बाद में, लेकिन अरबी जुबान में मौसूफ पहले आता है और सिफत बाद में आती है। लेकिन उर्दू में चूंकि हम तर्जुमा कर रहे हैं तो उर्दू मुहावरे को सामने रखते हुए हम सिफात को पहले बोलेंगे फिर मौसूफ को बोलेंगे, इस एतबार से तर्जुमा करें तो आपके सामने तर्जुमा कुछ ऐसे बनता है, अर्रहमान अर्रहीम अल्लाह के नाम के साथ। तो इस हिस्से का तर्जुमा यह बनता है, और यह पूरा जुमला नहीं है आप देख रहे हैं, यानी मुतालिक मुरक्कब जारी हमारा बना है। अब किसके मुतालिक है ये? इस हवाले से फिर दो आ रहे हैं इसके बारे में कि या तो हम इससे पहले फेल कोई महजूफ मान लें, कोई फेल महजूफ मान लें, मसलन हम कर लें अशराऊ, मैं शुरू करता हूं अशराऊ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अकराऊ फेल महजूफ मान लें अकराऊ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं पढ़ता हूं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से, या पढ़ लें अतलू तला यतलू, मैं तिलावत करता हूं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या फिर एक जनरल चूंकि हुक्म है कि जो भी काम किया जाए वो अल्लाह के नाम के साथ शुरू किया जाए, उसको अगर सामने रखें तो फिर वही फेल जो है महजूफ माना जाएगा। जैसे आप कुछ लिखने लगे हैं तो कतबा यकतुबू से अकतुबू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप सवार होने लगे हैं तो रकीबा यरकबू से अरकबू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप कोई चीज पीने लगे हैं शरीबा यशरबू से अशरबू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप कोई चीज खाने लगे हैं अकला याकुलू से तो आकुलू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या फिर इसका आसान तरीका यह है, एक और जो दूसरा है कि हम इससे पहले एक मुब्तदा महजूफ मान लें, यानी इब्तिदाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरी इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ है। अब अगर आप फेल महजूफ मानते हैं तो फिर इसको हम मुतालिक करेंगे फेल के और ये बन जाएगा आपका जुमला फेलिया, और अगर आप इब्तिदाई यानी इब्तिदाई क्या है मुरक्कबे इजाफी मैं ला रहा हूं इब्तिदाई मेरी इब्तिदा, और अगर आप इसको इस्म के मुतालिक करेंगे तो ये आपका जुमला इस्मिया बन जाएगा। तो दोनों सूरतों में आप देखेंगे कि तर्जुमा उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। कुरान मजीद का जो तर्जुमा किया गया है हमारे बुजुर्गों ने जो तर्जुमा किया उन्होंने यही समझ के तर्जुमा किया है कि कुरान मजीद पढ़ने वाले को अरबी ग्रामर नहीं आती, लिहाजा उन्होंने बात समझाने पे जोर दिया और ग्रामर की बारीकियों में वो बिल्कुल नहीं गए। ये तो हम एक कोशिश कर रहे हैं कुरान मजीद को अपनी आंखों से पढ़ने की, हमारे बुजुर्गों के तर्जुमे हमारे सामने होंगे, हम जो एफर्ट करेंगे उसके बाद टैली करेंगे क्या हमारी कोशिश सही है। हाँ,
تراجم کو آپ اپریشیٹ کر سکتے ہیں عربی گرامر جاننے کے بعد ذہن میں رکھیے گا کہ ہمارے کس بزرگ نے جو ہے وہ گرامر کے رولز کو اپلائی کرتے ہوئے یہاں پر ترجمہ کیا ہے, کس نے کس چیز کا خیال رکھا ہے. یہ چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے مدد ملے گی. قرآن مجید کا ترجمہ ہم نے نہیں کرنا, ذہن میں رکھیے گا کہ نیا ترجمہ ہم نے نہیں کرنا. ہمارے سامنے میں یہاں بھی آپ کے سامنے اگر کوئی ٹیکسٹ رکھوں گا تو اس میں جو تراجم ہمارے بزرگوں کے کیے ہوئے ہیں میں انہیں ہی بیان کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ.